औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। जो लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उन सबको सेहत अता फरमाए, और जो हमारे यूट्यूब पे नए हैं उनका बहुत बहुत वेलकम। आज हम बच्चों के लिए बनाने जा रहे हैं स्नैक, और चलो चलते हैं किचन में। हम आपको बताते हैं कैसे बनाते हैं। किचन में हम आ चुके हैं। हमने वाइट ब्रेड ले लिया, अभी आपने ब्राउन लेनी है, ब्राउन में ले सकते हैं। ये हम इसके चारों साइडों से काट लेंगे लाइक दैट। हम इस तरह रोटी को लाइक दैट करते हैं, इसी तरह हम इसको भी इस तरह ब्रेड को कर लेंगे अच्छी तरह से। दोनों कोशिश करेंगे अच्छी तरह से ये हो जाए। इसके ऊपर अभी हम चॉकलेट ये वाली लगा लेंगे ब्रेड के ऊपर लाइक दैट। चॉकलेट लगा लिया, अभी हम इसको फोल्ड कर लेंगे लाइक दैट। सम ऑयल, ब्रेड इन द all one, and just a little bit for brown. Flipping over for other side like that. Just a little bit of brown, that's it. बच्चों के लिए स्नैक रेडी हो चुके हैं। This is the final look. I hope you like it and very easy making. I hope you enjoy. Please like, share and comment as well. दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह नेगबान।